بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلہ تفسیر کی یہ ساتویں نشست ہے، یعنی سورة الواقعہ کے اعتبار سے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الواقعہ کی آیت نمبر 4 کی تفسیر ہوگی. آپ دیکھیں، آغاز سے اللہ رب العالمین نے فرمایا اذا وقعت الواقعہ لَيْسَ لِوَقْعَتِهَا كَاذِبَةٌ خَافِضَةٌ رَافِعَةٌ اِذَا رُجَّتِ الْأَرْضُ رَجَّ. ان آیات سے متعلق جو باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں، ابھی پچھلی نشست میں میں نے جو بات آپ کے سامنے رکھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جب قیامت واقع ہوگی جس میں کوئی جھوٹ نہیں اور واقع ہو کر ہی رہے گی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ خَافِضَةٌ رَافِعَةٌ، یعنی یہ جو الواقعہ ہے، قیامت ہے، وہ خافضہ ہے، رافعہ ہے. خافضہ ہے، رافعہ ہے، اس کی تفسیر تو پچھلی نشست میں ہو چکی ہے الحمدللہ. اس نشست میں انشاءاللہ جو آیت کریمہ ہے اس کے بعد کی اذا رجت الارض رجا، اس آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی. لیکن اس سے پہلی والی جو آیت تھی خافضۃ رافعہ، یہ قیامت کئی ایک لوگوں کو پست کر دے گی اور انہیں دبا کے رکھے گی، ان کی حیثیت ختم ہو جائے گی، اور کچھ لوگوں کا مقام بہت بلند ہو جائے گا، بہت بڑا ہو جائے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کس کا مقام کیسے بڑا کرتا ہے، کس کا مقام کیسے گھٹا دیتا ہے، دیکھیے سبحان اللہ. ایک واقعہ ہمیں ملتا ہے صحیح مسلم میں، یعنی صحیح مسلم کی جو کتاب الصلاۃ المسافرین ہے، کتاب الصلاۃ المسافرین وقصرہا، اس میں ایک حدیث مبارکہ ہے جو ابن شہاب الزہری رحمہ اللہ، معروف عالم دین تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عامر ابن واصلہ ابو طفیل رضی اللہ عنہ صحابی ہیں وہ، تو وہ جو صحابی ہیں وہ ایک اور صحابی کے بارے میں کہتے ہیں جو کہ نافع ابن عبد الحارث ہیں. نافع ابن عبد الحارث کتب الستہ کی سبھی کتابوں میں ان کے مرویات ہیں سوائے صحیح بخاری کی. صحیح امام بخاری رحمہ اللہ نے الادب المفرد میں ان کی روایت لائے ہیں، نافع ابن عبد الحارث. نافع بن عبد الحارث، یہ جو نافع ابن عبد الحارث ہیں، یہ مکے کے گورنر تھے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے انہیں مکے کا گورنر بنایا تھا، اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جب ملک شام جا رہے تھے تو یہ جو نافع ابن عبد الحارث ہیں کسی کام کے لیے، کسی اہم بات کے لیے ان کے پیچھے پیچھے چلے گئے. اور عصفان ایک علاقہ آتا ہے جو مکے سے آگے تقریباً 80 کلومیٹر پر مغربی جانب آتا ہے، معروف ہے وہ علاقہ. صلاۃ الخوف بھی وہیں پر جو ہے، مطلب اس کی مشروعیت، اس کا مشروع ہونا وہیں ثابت ہوا تھا سب سے پہلے. بہرحال یہ جو صحابی ہیں نافع ابن عبد الحارث وہاں چلے گئے تھے عمر بن خطاب سے ملنے کے لیے کسی کام سے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بھائی، میں تو تمہیں مکے کا گورنر بنایا تھا، تو تم کس کو اپنا نائب بنا کے آئے ہیں میرے پاس، ایسے تو نہیں کیسے آ گئے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، میں نے ابن ابزا کو بنا کے آیا ہوں وہاں کا گورنر میری جگہ میں. ابن ابزا یعنی عبد الرحمن ابن ابزا، وہ بھی صحابی ہیں لیکن اللہ کے رسول کے زمانے میں بہت چھوٹے تھے، بہت چھوٹے تھے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں کافی بڑی عمر ہو گئی تھی، 25 سال کے آس پاس. تو نافع ابن عبد الحارث نے کہا کہ میں نے ابن ابزا کو وہاں کا اپنا گورنر بنا کے بھیجا ہوں. کہا کہ وہ کون ہے؟ کہا کہ من موالینا، وہ میرے غلاموں میں سے ہیں. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو کافی تکلیف ہوئی، اور آپ نے کہا کہ فاستخلفت المولا، یعنی تم نے فاستخلفت علیہم المولا، تم نے لوگوں پر ایک نائب جو بنا کے آئے ہیں تمہارا اپنا، ایک غلام کو. بات یہ نہیں تھی کہ اسلام میں غلام اور یہ بات یہ نہیں تھی، عمومی طور پر جو غلام جو تھے، موالی جو تھے، انہیں پڑھنے لکھنے کا موقع نہیں تھا، ان کے پاس تہذیب نہیں تھی، ادب نہیں رہتا تھا، علم نہیں تھا ان کے پاس سب سے بڑی بات.
तो ये कैसे संभाल सकते हैं, ये मकसूद वहाँ पर। इस्लाम ने तो इनके साथ ऐसा मामला किया कि ये पढ़ने लिखने के काबिल बन गए, लेकिन एक था ना मामला एक दौर में, तो कहा कि नहीं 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 आप उनको ऐसा मत समझें। नाफे इब्न अब्दुल हारिस ने कहा कि वो मेरे मवाली में ऐसे हैं, आप उन्हें ऐसा मत समझें कि वो अनपढ़ है। कहा कि इन्नहु क़ारिउन लिकिताबिल्लाह, कि वो तो किताबुल्लाह का इल्म रखने वाला है, वो जो मेरा ग़ुलाम है वो तो किताबुल्लाह का इल्म रखने वाले हैं, सहाबी हैं, किताबुल्लाह का इल्म रखने वाले हैं। व इन्नहु आलिमुन बिल फराइज़, और मीरास का तो इल्म उनके पास गहरा इल्म है। ऐसी बात है, अच्छा ऐसी बात है। उमर बिन ख़त्ताब ने कहा रज़ी अल्लाह अन्हु कि वक़द क़ाल नबीयकुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहा कि देखो अल्लाह के रसूल ने कितनी बड़ी बात कही है कि इन्नल्लाह यरफ़ु बिहाज़ल किताब अक़वामा व यज़ऊ बिही आख़रीन, कि जो किताबुल्लाह के साथ बेहतर मामला करेगा, पढ़ेगा, पढ़ाएगा, उसमें उसका इल्म हासिल करेगा, उसमें मकाम बनाएगा, तो अल्लाह ताला उसके मकाम को बढ़ा देते हैं, जो उसको छोड़ता है अल्लाह ताला उसके मकाम को गिरा देते हैं। देखो एक ज़िंदा मिसाल इब्न अब्ज़ा को देखो, ऐसे कहा उमर बिन ख़त्ताब ने रज़ी अल्लाह अन्हु। आप देखो कुरान मजीद की एक आयत करीमा है जिसे हम तकरीरों में बहुत सुनते हैं, पढ़ते पढ़ाते हैं, कहते हैं लोगों के सामने, लेकिन वाकई ईमान ताज़ा हो जाता है इन सब आयतों को पढ़ने के बाद। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह मुजादला में बयान फरमाया कि यरफ़अल्लाहु अल्लज़ीना आमनु मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात, कि जो लोग ईमान लाए उनका एक मकाम है, अल्लाह उनके मकाम को बढ़ाता है, और जो अहले ईमान भी हैं, अहले इल्म भी हैं, उनका मकाम अल्लाह और बढ़ा देते हैं। सुभान अल्लाह अज़ीम, बहुत बड़ी बात है। तो अल्लाह सुभान व तआला ऐसा मकाम रखा है, और जो इस दुनिया में भले ही कितने ही बड़े क्यों ना हो, किसी भी बाब में, आम जो दुनिया का इल्म है उस एतबार से, माल और दौलत के एतबार से, ख़ानदान के एतबार से, किसी भी पहलू से, वो किसी भी पहलू से बड़े हों, अगर वो काफिर होकर के मरते हैं कल क़यामत के दिन, उनके साथ जो बुरा सलूक होने वाला है, एक हदीस मुबारक है सुनन तिरमिज़ी की, अबवाब सिफ़त अल-क़ियामा में, इमाम तिरमिज़ी ने भी उस हदीस को हसन कहा है, और शेख अलबानी ने भी हसन कहा है। अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हुमा उस हदीस के रावी हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि युहशरुल मुतकब्बिरून यौमल क़ियामा, कि क़यामत के दिन ये जो मुतकब्बिर, जो दुनिया में अपने आप को बड़े समझते थे ना, तकब्बुर करने वाले लोग, उनको जमा किया जाएगा, इकट्ठा किया जाएगा क़यामत के दिन। और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अमसाल ज़र्र, यानी छोटी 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 जो चुंटियाँ होती ना, उस शक्ल में उनको लाया जाएगा, फी सूरत रिजाल, यानी दिखने में छोटी छोटी चुंटियाँ होंगी लेकिन उनके वही चेहरे होंगे जो दुनिया में थे, यानी जो अपने आप को इतना बड़ा समझते थे उन्हें इतना छोटा बना के लाया जाएगा। तहकीर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि युगशा अलैहिमुज़्ज़ुल्लु मिन कुल्ली मकान, हर तरफ से ज़िल्लत उन पर छाई हुई होगी, मतलब इतने ज़लील नज़र आएंगे ये लोग। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि युस्क़ौना यानी यसूक़ून, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उन्हें खींच करके लाया जाएगा, इला सिजनिन, एक ऐसी जेल की तरफ, ऐसे क़ैदखाने की तरफ जो कि जहन्नम में होगा वो क़ैदखाना, युसम्मा बुलस, अल्लाह के रसूल ने उस जहन्नम में जो क़ैद खाना है उसका नाम बुलस कहा अल्लाह के रसूल ने, बापर जम्मा बुलस। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इन लोगों को इतना जलील किया जाएगा कि एक तो छोटा बनाया जाएगा, जो अपने बड़े बड़े समझते थे, खाफिदा है क़यामत, उनको छोटा कर देगी, बिल्कुल बेवज़न करके रख देगी उनको, ला नुक़िलमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, उनकी कोई हैसियत नहीं रहेगी, कोई वज़न ही नहीं उनका, जिस्मानी एतबार से भी कोई वज़न नहीं उनका, और मकाम भी कोई मकाम नहीं उनका। इस एतबार से उन्हें लाया जाएगा और जहन्नम में फेंका जाएगा, और फयुस्क़ौन, उन्हें क्या पिलाया जाएगा, कहा कि उसारा तो अहले नार, अहले जहन्नम का जो पीप होगा, खून होगा, तैनतिल खबाल कहा अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सही मुस्लिम में एक हदीस आती है किताबुल अशरिबा में, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह उसके रावी हैं रज़ियल्लाहु अन्हुमा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग शराब पीते हैं उन्हें तैनतुल खबाल दिया जाएगा। ये तैना क्या है तैनतुल खबाल? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अरक अहली नार, यानी इर्क अहली नार, अहले जहन्नम का पसीना पसीना पेश किया जाएगा पीने के लिए, नसरुल्लाह अस्सलामा। तो ये इतने बड़े समझते थे, आज उन्हें इतना जलील किया जाएगा, नसरुल्लाह अस्सलामा। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इज़ा रुज्जतिल अर्ज रज्जा, इज़ा ये दरअसल उसी का बदल है, इज़ा वक़अतिल वाक़िया, उसी का बदल है ये, इज़ा रुज्जतिल अर्ज़ रज्जा, यानी इज़ा वक़अतिल वाक़िया, जब क़यामत वाक़ होगी तो फिर क्या क्या होगा, वही बदल है, उसी की एक तस्वीर पेश की जा रही है, इज़ा रुज्जतिल अर्ज़ रज्जा।
रज्जा असल में इसका माना क्या है बुनियादी तौर पर अरबी ज़ुबान में, रज्जा का बुनियादी माना आता है यानी इज़्तराबा, हर्रका, यानी किसी चीज़ में भोंचा लाना, ऊंच नीच हो जाना और खूब से खूब हरकत में आ जाना कोई चीज़, कोई आदमी खड़ ना सके सही से। तो ये जो है बड़ी बड़ी अजीब चीज़ है, सुभान अल्लाह। अरबी ज़ुबान में ये जो जलजले जो आते हैं, जलजला क्या माने, पैर के फिसलने को कहते हैं जलजला का माना, और जलजला जब कहते हैं तो उसके अंदर तकरार आती है कि पैर इधर भी फिसले इधर भी फिसले, आदमी संभल नहीं सके कहीं भी, खड़ ना सके, तो वो तो आम आम बात है। जलजला का जो लफ्ज़ है ना वो तो आम आम बात है। इधा जुलजिलतिल अर्ध जिलजालहा व अखरजतिल अर्ध अथकालहा, लेकिन जो जलजले की जो इब्तदाई कैफियत होती है ना आगाज़, उसके लिए आता है लफ्ज़ रज्जा। इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा, जब ज़मीन में एक तरह से भोंचाल आएगा और ज़मीन हिला के रख दी जाएगी। इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा, ज़मीन में जलजले पैदा हो जाएंगे, ज़मीन में एक तरह से मतलब एक हरकत सी आ जाएगी, कोई खड़ नहीं पाएगा सही से। इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा, तो ये रज्जा का एक बुनियादी माना है और ये कोई मामूली बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। यौम तरजुफुल अर्ध वल जिबाल, ये अल्लाहु अकबर नसरुल्लाह सलामा, ये यौम तरजुफुल अर्ध वल जिबाल, ये जो रजफा है ना ये तो बड़ी कैफियत को बोलते हैं, यानी जो जलजले की जो आखिरी दर्जे की कैफियत होती ना उसके लिए यौम तरजुफुल अर्ध वल जिबाल, यौम तरजुफुल अर्ध वल जिबाल। लेकिन ये जो है बिल्कुल आगाज़, जैसे झटके शुरू होते हैं, हरकत जैसी शुरू होती है, इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा, जब ज़मीन हिला करके रख दी जाएगी। ये तो रज्जा का माना हुआ। अब्दुल्ला बिन अब्बास, इमाम मुजाहिद, क़तादा, इब्न दिआमा, सदूसी और दीगर असहाबे इल्म कहते हैं कि रज्जा के माने आते हैं अज़लज़लतो, ये इसका बुनियादी माना है अज़लज़लतो, इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा। आप देखिए इधा रुज्जत, ये जो रज्जा फेल है उसी का मफ़ूल लाया गया, रज्जा रज्जन, इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जन, उसी से मजदर लाकर लाते हैं तो गोया के माने में ताकीद पैदा हो जाती है कि हाँ वाकईतन हिला के रख दी जाएगी और ज़बरदस्त हिला के रख दी जाएगी, क्योंकि रज्जा उसी का मजदर आया है। इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जन, उसी का मजदर है उसी फेल का, तो उसमें ताकीद ही माना पैदा होता है। और रज्जन को आप देखिए मुनवन है, तनवीन आखिरी में देखिए दो फतहा है, रज्जन वो खुद अपने अरबी उसलूब है, वो खुद उसके अंदर ये बात मालूम होती है अजमत, उसके होलना की कि किस कदर संगीन मामला होगा, कैसे मालूम हो रहा है, वो मुनवन है, तनवीन है उसकी। इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा, सुभान अल्लाहिल अज़ीम, ये बहुत बड़ी बात होगी ये, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया कि इधा ज़ुलज़िलतिल अर्ध ज़िलज़ालहा व अखरजतिल अर्ध अथक़ालहा, ये छोटी चीज़ नहीं बहुत बड़ी चीज़ है। अल्लाह ताला ने सूरतुल हज के आगाज़ में बयान फरमाया, या अय्युहन नास तक़ू रब्बकुम इन ज़लज़लतस साअति शय्उन अज़ीम, इन ज़लज़लतस साअति शय्उन अज़ीम। तो इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा का मतलब ये होता है कि क़यामत का दिन ऐसा दिन होगा कि खाफिदतुन राफिया, ये तो लोगों के साथ कैफियत वाली बात, कैफियत एक होगी और ज़मीन की कैफियत होगी, क्या होगी, इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा, ज़मीन के अंदर एक तरह से इस्तिराब, एक हलचल, हिला के रख दी जाएगी ज़मीन। और एक नुक्ते की बात आखिर में इस नशिस्त में जो बताना है वो ये कि अल्लामा आलूसी, शहाबुद्दीन अबू सनान आलूसी की बात कर रहा हूँ मैं, जिनकी तफसीर की किताब है रूहुल महानी, रूहुल महानी फ़ी तफसीर अल-क़ुरान अल-अज़ीम व सबअ अल-मसानी, उसमें उन्होंने एक बात ये लिखी है कि सूरतुल वाकिया और इससे पहले सूरतुल रहमान है, सूरतुल रहमान में आसमान के फटने की बात है, अल्लाह ताला ने कहा कि फ़ैज़न शक्क़तिस समा फ़कानत वरदतन कद्दिहान, कि जब आसमान फट जाएगा तो क़यामत के दिन आसमान की बात क्या है, आसमान की कैफियत क्या होगी, वो सूरतुल रहमान में है, ज़मीन की कैफियत क्या होगी, वो सूरतुल वाकिया में है। इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा, वहाँ फ़ैज़न शक्क़तिस समा, आसमान के फटने की बात उसमें है, ज़मीन के फटने की बात इसमें है। तो गोया के दोनों के सूरतों में तकरीबन मज़ामीन एक जैसे हैं, तो दोनों गोया के एक ही सूरत हैं, एक ही पैगाम है। उस सूरे में जो पहले कहा गया, इस सूरे में आखिर में कहा गया, अर्रहमान जैसे उस सूरे में अल्लाह का तआरुफ आगाज़ में कहा गया, इसमें फसबिह बिस्म रब्बिकल अज़ीम आखिर में कहा गया, तो गोया के तकरीबन तकरीबन बातें इस सूरे में मिलती जुलती हैं। तो बहरहाल ये इस सूरे इस आयत करीमा से मुतालिक बात थी, इधा रुज्जतिल अर्ध रज्जा। इसके बाद वाली जो आयत करीमा है वबुस्सतिल जिबालु बस्सा, ये मज़ीद एक कैफियत है, ख़ास कैफियत से मुतालिक बात है, इंशाल्लाह उसको मैं आने वाली नशिस्त में आपके सामने बातें रखूँगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस नशिस्त को हमारे असातिज़ा वालिदैन और
ہمارے کل معاونین مشاہدین، ہمارے اہل خانہ، اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے، ہمارے حسنات میں شمار فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.